সীমান্তে মিলন মেলা বিএসএফের কালীপূজা উপলক্ষে মেখলিগঞ্জের হিমালয়ান বিওপিতে মিলন মেলা। এই মেলায় বিএসএফের আধিকারিক থেকে শুরু করে জনপ্রতিনিধি ও সীমান্তবাসীরা উপস্থিত ছিলেন। নিমগাছের চারা পুঁতে মেলার শুরু করেন রাজ্যের স্কুল শিক্ষা দপ্তরের প্রতিমন্ত্রী পরেশ চন্দ্র অধিকারী। উপস্থিত ছিলেন বিএসএফের 148 নং ব্যাটালিয়নের কমান্ড্যান্ট বি শাহ, কাস্টমস সুপারিনটেন্ডেন্ট বিদ্যুৎ টিকাদার, মেখলিগঞ্জ পঞ্চায়েত সমিতির সভাপতি নিয়তি সরকার, চ্যাংড়াবান্ধা গ্রাম পঞ্চায়েত প্রধান সবিতা বিশ্বাস, নিস্তর গ্রাম পঞ্চায়েত প্রধান সুনীল রায়, চ্যাংড়াবান্ধা ট্রাক অনার্স অ্যাসোসিয়েশনের সম্পাদক আব্দুল সামাদ, চ্যাংড়াবান্ধা এক্সপোর্ট অ্যান্ড ইম্পোর্ট অ্যাসোসিয়েশনের সম্পাদক ইদু সওদাগর, সহকারী সম্পাদক উত্তম সরকার, সি অ্যান্ড এফ সেক্রেটারি প্রদীপ কানু সহ অনেকে। কাকু, আজকে যে চ্যাংড়াবান্ধার হিমালয়ে বিওপি আসছেন 148 ব্যাটালিয়নের, এরা দীপাবলি অনুষ্ঠানে একটা মেলা অনুষ্ঠান করছে, সবার সঙ্গে মানে ডাকছে পঞ্চায়েত প্রধান গ্রামবাসীকে নিয়ে এরা অনুষ্ঠান করছে, এই সম্বন্ধে আপনি কী বলবেন? এই অনুষ্ঠানের মধ্য দিয়ে সকলে এখানে একটা মিলন মেলায় পরিণত হয়েছে, যেখানে আমাদের সমস্ত জনপ্রতিনিধি শুধু নয় সাধারণ মানুষও তারা অংশগ্রহণ করেছেন এই অনুষ্ঠানে। এখানে আমাদের বর্ডার সিকিউরিটি ফোর্স তারা শুধু নিজেদের মধ্যেই প্রোগ্রামের মধ্যে সীমাবদ্ধ রাখেননি, তারা সমাজের সমস্ত স্তরের মানুষকে তারা নিমন্ত্রণ করেছেন, যারা আজকে এখানে একটা এই কর্মসূচির মধ্য দিয়ে সকলের মধ্যে একটা আন্তরিকতার এবং শুভেচ্ছা বিনিময় এবং শুভ দেওয়া দীপাবলিরও শুভেচ্ছা বিনিময় এখানে হচ্ছে। তা আজকে এই অনুষ্ঠান নিয়ে আপনি এলাকাবাসীকে সীমা সুরক্ষা পরিবারকে কী শুভেচ্ছা বার্তা দিচ্ছেন? প্রথমেই শুভেচ্ছা দিচ্ছি যে এনারা এই এলাকার ওনাদের যেখানেই বাড়ি থাক কিন্তু ওনারা ভিন দেশে চাকরির সূত্রে এই জায়গাতে উপস্থিত আছেন, কিন্তু কিছুক্ষণের জন্য সকলে মিলিত হয়ে তারা পরিবারের মানুষের যে অভাব সেটা তারা এখানে তারা খুঁজে পাবেন এই আমাদের এই মিলিত হওয়ার সূত্রে। আমরা আশা করছি যে তাদের কিছুক্ষণের জন্য হলেও এই মিলন মেলায় তাদের মনকে তারা যেরকম সকলকে একটা বার্তা দেবেন এবং এই এলাকারবাসীও তাদের সাথে আন্তরিকতা হতে পারবেন। আপনি বলছেন বিএসএফের সাথে আপনারা কান্ধায় কান্ধায় মিলায় একসাথে মিলে কাজ করবেন, এই সম্বন্ধে কী বলবেন? আমরা তো বিএসএফের সাথে যখনই কোনো সমস্যা হয় তখন ডাকলেই আমরা আসি এবং আমাদের প্রধান পঞ্চায়েতেরাও আছেন, তারাও এসে উপস্থিত হয়েছে এবং কোনো সমস্যা হলে উভয় পাশেই আলোচনার মধ্যে দিয়ে সেটা সমস্যা সমাধান করা যায়, এটাই হচ্ছে মূল লক্ষ্য। ধন্যবাদ। সিও সাহেব, আজ 148 ব্যাটালিয়ন কে তরফ সে হিমালয়ান বিওপি মে স্যার এক দীপাবলি উৎসব মনায় থে স্যার, ইসমে পশ্চিম বঙ্গাল কে শিক্ষা মন্ত্রী পরেশ চন্দ্র অধিকারী ভি আয়ে থে স্যার, ইস মেলা মে মানে পার্টিসিপেট করেন স্যার, ইসকে কুছ বতাইয়ে স্যার আপ। पहले तो मैं सभी को हमारा जो भी सीमावासियों है पूरा बीएसएफ की तरफ से सबको पहले तो साधुवाद देता हूं कि वो लोग अपने बहुमूल्य समय निकाल के यहां पे आए। दूसरा, मैं सभी को शुभकामनाएं देता हूं कि सभी के जीवन में आलोक आए, समृद्धि बढ़े और सभी को अच्छा स्वास्थ्य लाभ हो। सर, मंत्री जी परेश चंद्र अधिकारी है सर, क्या बोल गए सर यहाँ पे आज? मैं पहले तो ये बोलना चाहता हूँ कि वो हमारा कार्य को बहुत जो वाहिनी का कार्य बहुत सराहा और उनकी तरफ से जितना भी कोऑपरेशन हमको मिलना चाहिए उसका भी हमको वो अश्योर किया और हम भी उनको अश्योरेंस दिया कि हमारा वाहिनी जैसे सीमा वासियों के साथ मिलकर हमारा जो असाइनमेंट है, हमारा जो बॉर्डर गार्डिंग का जो टास्क है उसका जैसे पूरा कर रहे हैं उसको हम बखूबी से पूरा करते रहेंगे। सर, आज तो दीपावली का दिन है सर, सामने छठ पूजा आ रही है सर, सीमावासियों क्या संदेश देंगे सर आपका बीएसएफ की तरफ सर? जैसे पहले भी मैं हर एक बार बोलता हूँ कि छठ माई और दीपावली के अवसर पर भी सभी के जीवन में खुशी आए, सभी का स्वास्थ्य अच्छा रहे और सभी का जीवन आलोकमय है। साथ साथ मैंने एक छोटा सा संदेश देने की भी हम इस कार्यक्रम के द्वारा कोशिश किया कि हमारा जो भी दायित्व है हमारा पर्यावरण को बचाने के लिए
तो हम वो भी हम कर रहे हैं। और उसी सिलसिले में जितने भी हमारे यहाँ पे सीमावासी जितने भी हमारे गेस्ट आए थे, साथी आए थे, सभी को हम वाहिनी की तरफ से एक एक पौधा हमने दिया, ताकि श्री परेश अधिकारी एमएलए एंड मिनिस्टर शिक्षा मंत्री वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट, मेरे प्यारे सीमावासियों, मेरे बीएसएफ के जवानों का परिवार वाले, अधिकारीगण और मेरे प्यारे साथियों, आज ये दिवाली मिलन पर मुझे बहुत खुशी है कि हमारे प्यारे शिक्षा मंत्री जो यहाँ के एमएलए हैं, अपने बहुमूल्य समय निकाल के हमारे हौसला अफजाई के लिए हमारे साथ थोड़ा सा टाइम बिताने के लिए हमारे साथ है। सिर्फ उन्हीं का नहीं, मैं सभी बॉर्डर वासियों के, जितने भी गांव के प्रधान है, गांव के गण्यमान्य व्यक्ति है, सभी का बहुत बहुत आभारी हूं कि आप लोग हमारे जो जवान साथियां हैं उनका परिवार यही है। बहुत दूर से उनके परिवार को छोड़ के वो यहाँ पे सीमा की रक्षा और भारत माता की सेवा के लिए यहाँ बैठे हुए हैं। हमें बहुत खुशी है कि हमारे इस पावन अवसर पर, आज जैसे दिवाली है, ये इसके अवसर पर आप लोग सब हमारे साथ आए हैं और हमारा हौसला अफजाई कर रहे हैं। मैं अपने बीएसएफ परिवार की तरफ से, मेरे अधिकारी, मेरे अधीनस्थ अधिकारी, अन्य कार्मिक, सभी जवानों की, उनके परिवार की तरफ से सभी को ये पावन पर्व दीपावली है उसके लिए सबको शुभकामनाएं देता हूँ। सभी का जीवन में आलोकमय हो, समृद्धि बढ़े और सबसे इम्पोर्टेंट बात है सबका स्वास्थ्य अच्छा रहे। मिनिस्टर साहब, मैं आपको ये भी मेरे ट्रूप्स के थ्रू मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम लोग आपका ये जो प्रेजेंस है उससे हम ज़्यादा और उत्साहित हो के हमारा जो बेसिक काम है सीमा का सुरक्षा करना, उसके लिए हम लगातार प्रयत्न करते रहेंगे। और जैसे हम, हमारा पलटन है जो कि 3.5 साल से यहाँ पे रह रहे हैं, आप सभीयों का जो सपोर्ट, जो असिस्टेंस, जो कोऑपरेशन की वजह से हम लोग जो काम कर पा रहे हैं उसको हम और आगे बढ़ाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुमार शर्मा भारत बांग्लादेश की हिमालयन बीओपी में खड़ा हूँ। सीमा सुरक्षा बल 148 बटालियन के कमांडेंट बी साहू के निर्देश पे आज हिमालयन बीओपी में शुभ दीपावली के पावन अवसर पर एक मेला का आयोजन किया है। ये मेला गांववासी, प्रधान, पंचायत, राजनीतिक, व्यवसायी, विभिन्न प्रशासन अधिकारी के हुआ है। इस मेले में आप शरीर में दोनों में एक मिलन समारोह हो रहा है। इस मिलन समारोह का उद्घाटन किए पश्चिम बंगाल के शिक्षा मंत्री परेश चंद्र अधिकारी। इस मेले पे आके क्या बोल रहे हैं उनका संदेश मैं सुनाने जा रहा हूँ। साथ साथ 148 बटालियन के कमांडेंट बी साहू साहब क्या बोल रहे हैं उसका भी संदेश मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। चंगावंदा हिमालयन बीओपी से संतोष कुमार शर्मा, सी न्यूज।